हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल नब्या ब्लॉग्स। आज मैं आप लोग के साथ फ्लिपकार्ट का माइक्रोफ़ोन का हॉल शेयर कर रही हूँ। ये मैंने मॉब स्काई कंपनी का ये मंगाया था माइक्रोफ़ोन यूट्यूब वॉइस रिकॉर्डिंग के लिए। ये मुझे अंडर 150 में मिला फ्लिपकार्ट से, और मैं अभी इसी से वॉइस रिकॉर्डिंग कर रही हूँ ताकि आप लोग को आइडिया मिल जाए कि कैसा वॉइस रिकॉर्डिंग करता है। मुझे ओवरऑल ठीक लगा, बट इट्स नॉट ऑसम, बट ठीक लगा। फॉर मोर वीडियोज़ प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल नब्या ब्लॉग्स। मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से इसे चेक कर सकते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो।